Hello, John. You are listening to Mahavishan from Physics Open House. Today we will do some numericals for NEET exam, useful for 11th and as well as for 12th class. So how you will do the question? See question number 1. Find time to reach our surface. A body is at the height of 25 meters and is projected upward with 20 meters per second. Find time to reach the earth. The shortest method is this. Minus h is equal to ut minus r gt square. There are two methods for calculating the time. One is body go to the top, calculate the time, then from the top to bottom, total height, distance traveled, take the sum. But I am doing a shortcut method. This formula, when the body is projected from a height, minus h is equal to ut minus gt square. To make calculation easy, I will take g 10 meter per second square. H is equal to 25 u 20 t minus half g 10 into t square. इसे इसको कट करके भाग ले सकते हैं. 5 t square minus 20 t. इसको इधर ट्रांसफर कर दिया, 22 इधर आता, माइनस 25 इक्वल टू 0, 5 से डिवाइड कर दिया, टी स्क्वायर माइनस 40 माइनस 5 इक्वल टू 0, स्प्लिटिंग द मिडल टर्म, 5 टी माइनस प्लस 1 टी 40 हो गया, मल्टीप्लाई किया 5 इक्वल टू 0, टी टेक कॉमन, टी माइनस 5 प्लस 1 कॉमन t माइनस 5 इज इक्वल टू 0 t माइनस 5 t प्लस 1 इज इक्वल टू 0 t माइनस 5 इज इक्वल टू 0 देयरफॉर t इज इक्वल टू 5 सेकंड. सेकंड t प्लस 1 इज इक्वल टू 0 t इज इक्वल टू माइनस 1 कैन नॉट बी पॉसिबल. The correct answer is the body will take 5 seconds after projection to reach back to the earth's surface. Find time to reach the earth's surface in 5 seconds. This is the shortcut method. This formula ko yaad rakhe, minus h is equal to ut minus r gt square. Where g I have taken 10 meter per second square. This is question number 1 का आंसर नंबर 1. नाउ सेकंड क्वेश्चन वी विल डू. पहले क्वेश्चन पढ़िए. ए बॉडी फॉल्स फ्रीली फ्रॉम 10 मीटर हाइट. दिस इज आवर सरफेस एंड हियर इज द बॉडी ऑफ मास m. द हाइट is h 10 meter. When it will reach just on this, the potential energy is equal to mgh. Mass m mgh. After collision, the question, according to question, 10 plus 10% energy lost. Of second, पहले collision के बाद जब body ऊपर को जाएगी, then it will go up. तो energy कितनी होगी? 10% lost, इसका मतलब 90%. 90% of mgh
is equal to mg log, it goes to h1 distance, mg h1, after first collision. mg cut karo, 90 upon 100 into h is equal to h1, 0 cut, 9 upon 10, h is given 10 meter. Therefore, 10 to 10 cut karo, h1 is equal to 9 meter. After first collision, the body will rise to 9 meter. हमने पूछा है क्वेश्चन ये था second collision. Right after second collision, एक बार फिर दोबारा करते हैं. Now it has potential energy mgh is equal to mgh के ऊपर होगा h1. फिर इसका 10% after second collision loss. इसलिए 90% फिर लिखेंगे. Therefore 90% इसका एम जी एच वन का इक्वल टू होगा एम जी एच टू बट इट राइज अप टू हाइट एच टू दिस इज एच टू. इसको सिंप्लीफाई करते हैं. H1 is equal to 9 meter, mg cut 90 upon 100 into H1, 9 meter is equal to H2, 0 cut 8.1 aaya is equal to H2. After second collision, the body will rise to 8.1 meter. अगर पूछते हैं टोटल हाइट तो दोनों को ऐड कर देंगे. टोटल हाइट पहला आज 9 था, 10 था, दूसरा 9 था, तीसरा 8.1. टोटल भी कर सकते हैं आप. मीटर टोटल डिस्टेंस ट्रेवल अगर पूछा जाता है. ये हमने नहीं पूछा, हमने यही तक पूछा इस क्वेश्चन में. बॉडी पास फ्रीली फ्रॉम 10 मीटर आर, 10% एनर्जी लो, 10 हो तो 10 मैनेज कर दो, 20% हो तो 20 मैनेज कर लो, 80 अपॉन करेंगे, जो भी परसेंटेज 725 है तो 75 पर 100 करेंगे. मेथड इज सेम. This is question number 2. Now take question number 3. Earth shrink to 1 upon 64 of volume. Find duration of the day. This is my law of conservation of angular momentum. Law पहले आप पहचानेंगे किस chapter का है, फिर chapter से भी topic कौन सा है. Law of conservation of एंगुलर मोमेंटम चैप्टर है रोटेशनल मोशन. पहले क्वेश्चन को पढ़ो, फिर पहचानो, फिर गिवन लिखो, फिर फॉर्मूला यूज, स्टेप बाय नंबर मिलेंगे, उसके बाद आंसर. लॉ कंजर्वेशन ऑफ एंगुलर मोमेंटम. आई वन ओमेगा वन, आई टू ओमेगा टू, इस फॉर्मूले का यूज करना है. इसको भी सिंप्लीफाई कर लो. आई वन टू पाई अपॉन टी वन, आई टू टू पाई अपॉन टी टू, टी वन टी टू आदि टाइम पीरियड्स. इससे टू पाई कट करके भी ले सकते हैं. आई वन अपॉन टी वन, आई टू अपॉन टी टू, इस फॉर्मूले का यूज करेंगे. अर्थ क्या है? अर्थ इज ए सॉलिड स्फीयर.
at the moment of inertia, I y is equal to 2y5 m into r square. I2 that, I2 2y5 m r के बारे में देखिए volume. वॉल्यूम होता है 4y3 πr³. ये वॉल्यूम था इनिशियल वॉल्यूम 4y3 πr³. ये बना इसका 1/64, इसका 1/64 हो गया. यू गोइंग टू नया वॉल्यूम 4y3 πr³ सब कट गया, यहाँ से r डैश आया r y 4. ये आपको चाहिए था. नया रेडियस हो गया 1/4 ऑफ इनिशियल. यहाँ पर हम एम आर के पर क्या लगाएंगे, आर अपॉन 4 का होल स्क्वायर. आप वैल्यू पुट करते हैं और फिर देखिए आंसर आई वन 2/5 एम आर स्क्वायर I1 omega 1 T1 24 hour T1 is equal to 24 hour day and night 24 hours के होते हैं. T2 हमको find out करना है. ये T2 हो गया find out. ऊपर I2 by 5 and R को replace कर दिया R by 4 से R by 4 का square cut कर लिया, simplify कर लिया. T2 16 हो गया इज इक्वल टू 24 एयर 42 इज इक्वल टू 24.16 वन एंड हाफ 3/2 1.5 आवर्स. क्या नतीजा निकला, डे एंड नाइट विल बी ऑफ 1.5 आवर्स. दिन रात दोनों मिला करके 1.5 घंटे के होंगे. ये क्वेश्चन नंबर 3. इससे पहले हमने एक और पहले कराया था, वहां पर रेडियस आर वाई टू था, इसमें आर रेडियस 1/4 हो गया आर वाई 4, इसलिए वहां 6 आवर आंसर था, इसमें 1.5 आंसर. दिस इज आंसर गुड क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 4. यू आर गिवन ए डिस्क, ये डिस्क है, रेडियस का कैपिटल आर. ये रेडियस हम आर वाई 2, इस जगह पर आर वाई 6 रेडियस की पोर्शन हमने कट किया है. इसका रेडियस है आर वाई 6. पूरी बड़ी डिस्क का रेडियस आर, ये मिड पॉइंट हो गया आर वाई 2 और ये हमने आर वाई 6 रेडियस की छोटा पोर्शन कट ऑफ किया है. तो फाइंड सेंटर ऑफ मास ऑफ द रिमेनिंग कट ऑफ रेडियस ऑफ आर दिस, फाइंड पोजीशन ऑफ सेंटर ऑफ मास, ये निकालना हमको शेडेड पोर्शन के कट ऑफ करने के बाद. तो पहले शेडेड पोर्शन, पहले पूरे का मास नोट कर लेते हैं. लेट मास ऑफ होल डिस्क इज इक्वल टू एम, 20 किलोग्राम ग्राम जमी यूनिट. अब इसका निकालेंगे छोटी वाले का, बड़े का मास, बड़े का मास ये आर 26 के हिसाब से मास का फॉर्मूला लगाएंगे तो रेडियस जो आएगा आप अपने आप करके देखेंगे, नया जो रेडियस आएगा वो इसका मास m by 36 आएगा. m by 36 स्क्वायर करने पर r by 6 का स्क्वायर करेंगे तो r square by 36 तो रेशो ही आ जाएगा. अब आपके पास दो बॉडीज हैं, एक बॉडी जिसका मास m और दूसरी बॉडी जिसका मास m by 36, ये अपने आप करेंगे. इसके बाद सेंटर ऑफ मास,
center of mass is equal to m by m मैंने m हो गया है into zero m तो यहाँ पर लगा हुआ है zero यहाँ से distance measure कर रहे हैं जिस cut off वाले में minus करते हैं यहाँ का m हो गया m by 36 into distance हो गया r upon 2 नीचे माइनस करते हैं m माइनस m by 36 इसको आप सिंप्लीफाई करेंगे ये तो पहला पोर्शन जीरो दूसरे पोर्शन में m r upon 72 m r upon 72 और नीचे वाले में 35 upon 36 is equal to minus आपका आंसर आ जाएगा r upon 70 36 से 72 कट करो 2 को 35 से मल्टीप्लाई करो आंसर आ जाएगा सेंटर ऑफ मास माइनस r upon 70 r इज द रेडियस फिर दोबारा सुनना ऐसे क्वेश्चन जो भी है जिसमें कट ऑफ करना पड़ता है उसमें माइनस का फॉर्मूला लगता है m मान x1 माइनस m2 x2 अपॉन m1 माइनस m2 नीचे भी माइनस पहले जितना पोर्शन कट ऑफ किया उसका मास निकाल लो मास हमने निकाल लिया m by 36 r को r by 6 लेकर के पूरे का मास m ले लिया इस फॉर्मूले में यूज कर दिया सिमिलर वे में एक क्वेश्चन फालतू देता हूँ एक्स्ट्रा वो आप अपने आप करेंगे ये कोई भी स्क्वायर प्लेट है इसमें से हमने कट ऑफ कर दिया वन फोर इसको कट ऑफ कर दिया अपने आप ट्राई करेंगे इसको और सेंटर मास इसे लाइन पर सेट हो जाएगा इसका यहाँ पर होगा ये पूरी बॉडी का मास यहाँ पर लगेगा वन फोर्थ वाले का इसका तो सिंपल है पूरी बॉडी का मास एम तो इसका हो जाएगा एम बाई फोर डिस्टेंस आप निकाल लेंगे यहाँ से अगर ये पूरी डिस्टेंस टू है ये भी टू है तो ये ए हो गया आधा हाफ और ये भी ए हो गया पाइथागोरस लगा के ये पूरा हिस्सा आपका डायगोनल हो गया ए स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर अंडर रूट ए रूट टू इसका भी आधा करना है ए रूट टू बाई टू ये डिस्टेंस इसकी ले लिए ये वाली डिस्टेंस ओ पी ओ पी हमने निकाल लिया आपको ए रूट टू अपॉन टू अब पूरा चार चार वाला मास तो लगाना है जीरो पर चार वाला मास मान लो पूरे का मास है मैं ये तो लगाना है जीरो पर माइनस एम बाई फोर ये जो कट ऑफ किया उसका मास हो गया इसको लगाना है ए रूट टू अपॉन टू पर अपॉन होल मास माइनस एम बाई फोर इसको सिंप्लीफाई कर लेंगे ये आएगा आपका सेंटर ऑफ मास ऐसा कोई भी क्वेश्चन हो जिसमें कट ऑफ है तो उसका मास निकाल लीजिए पूरी बॉडी का मास सेंटर पर लगेगा उसकी डिस्टेंस दूसरे वाले की निकाल लीजिए और इसको सिंप्लीफाई कर दीजिए यू विल गेट द आंसर दिस वाज क्वेश्चन नंबर फोर्थ और फिफ्थ पहले भी मैंने सब क्वेश्चन करा रखा है तो आप दी पॉइंट इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए डायरेक्शन का हिसाब रखना पड़ता है ये आपको गिवन है दे आर टू चार्ज फोर माइक्रो कूलम माइनस 16 माइक्रो कूलम डिस्टेंस इज 12 सेंटीमीटर आपको बताना है किस पॉइंट पर इलेक्ट्रिक फील्ड इसके लिए हमने आपको पहले भी बताया था कि दे आर पॉसिबिलिटी थ्री पॉसिबिलिटी आइदर द मैग्नेटिक फील्ड मे बी जीरो टू द राइट ऑफ फोर माइक्रो और इन बिटवीन फोर एंड सिक्स 16 माइक्रो और टू द लेफ्ट
लेफ्ट में भी हो सकता है, बीच में भी हो सकता है, लेफ्ट इधर हो गया, मिडल ये हो गया और राइट ये हो गया। अब आपको डिसाइड करना है कि किधर को होगा। पहले नंबर वन में लेता हूँ, यहाँ पर मैं लिया अपने, यहाँ पर लिया पॉइंट। तो हमने बताया कि पॉजिटिव से पॉइंट की तरफ, पॉइंट से नेगेटिव की तरफ। अगर पॉइंट यहाँ पर है तो दोनों इलेक्ट्रिक फील्ड प्लस होंगे, इसलिए कभी जीरो नहीं होंगे। फिर लेते हैं चलिए इधर, अगर पॉइंट यहाँ पर है क्यू, तो पॉजिटिव से ये पॉजिटिव से पॉइंट की तरफ तो इधर गया और पॉइंट से नेगेटिव इधर गया। यहाँ पॉसिबिलिटी है अपोजिट होंगे, जीरो हो सकता है। फिर दोबारा इधर देखिए, ये पी क्यू आर, यहाँ पर देखते हैं पॉइंट से करके पॉजिटिव से पॉइंट की तरफ ये गया, नाम लिख देता हूँ ये दूसरा होगा इवन इक्टू, इवन इक्टू, इवन इक्टू। ये तीन केस है, ये पॉइंट लाइज बिटवीन ए एंड बी, मान लो पॉइंट पी है तो डायरेक्शन इलेक्ट्रिक फील्ड एक ही साइड में होगी, जीरो नहीं हो सकता। अगर पॉइंट इधर लाई करता है तो जीरो की पॉसिबिलिटी हो सकती है, नेगेटिव अपोजिट है, इधर भी अपोजिट है। तब इनमें से कौन सा डिसाइड करना है, इसका नियम होता है जो बड़ा चार्ज है उससे दूर वाला पॉइंट लेते हैं, या जो छोटा चार्ज है उसके नजदीक वाला पॉइंट लेते हैं। तो दोनों बातों में ये बड़ा है देखने में, मैग्नीट्यूड में जो बड़ा है उससे दूर, दूर तो ये पॉइंट आ, और छोटा है उसके नजदीक तो उसमें भी आ रहा है। इसलिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड अगर जीरो होगा तो कहाँ पर होगा, आर पर होगा। इसलिए अब आपका डायग्राम फिर दोबारा हम अपने डिसाइड कर लिया कि आर पर होगा, तो डेट कर लेते हैं 12 सेंटीमीटर। अब क्लियर हो गया पॉइंट इधर होगा, इसको एक्स ले लो, ये इसका नाम है आर रखा हुआ। टोटल डिस्टेंस यहाँ से मेजर करेंगे, ये इसकी डिस्टेंस हो गई पॉइंट मीटर में 0.12 प्लस एक्स, इसकी एक्स हो गई, इसकी 0.12 प्लस एक्स हो गई। अब फॉर्मूला लगा लेते हैं, बिकॉज ये कह रहा है ई वन प्लस ई टू इज इक्वल टू ई, ये वेक्टर प्रिंसिपल ऑफ सुपर पोजिशन, जब इनको मैग्नीट्यूड लेंगे तो माइनस लगाएंगे, क्यों लगाएंगे, क्योंकि अपोजिट डायरेक्शन में, इसको कह रहा है जीरो, देयरफॉर ई वन इज इक्वल टू ई टू। तो दोनों को मैं बराबर करता हूँ, मैग्नीट्यूड में बराबर हो गए और फिर देखिए आंसर, ये पहली लाइन में कर रहा हूँ लेफ्ट राइट। इवन के क्यू, इवन मैंने इसके लिए लिया था के क्यू, क्यू मीन्स 4 माइक्रोकूलम, के क्यू अपॉन आर स्क्वायर मीन्स एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू, दूसरे के लिए के सेम क्यू हो गया 16 माइनस 6 अपॉन आर जी अगर 0.12 प्लस एक्स का स्क्वायर, इसको मैं सिंप्लीफाई करूंगा आंसर आ जाएगा। ए कट करो, 6 भी कट करो, 4 से ए कट कर लो, 4 दिस इज योर 1/6 को ऐसे लिख लो होल स्क्वायर, और दिस इज 4/2 इसको 2 करके 0.12 प्लस एक्स का स्क्वायर ऐसे लिख लो, इससे करने में आपको सिंपल हो जाएगा, स्क्वायर कट कर दो, सिंपल हो गया 1/x इक्वल टू 2/0.12 प्लस एक्स, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो 0.12 ये क्रॉस किया प्लस एक्स इक्वल टू 2x माइनस कर दो 0.12 आएगा मीटर में, तो 12 सेंटीमीटर आंसर आ गया। इलेक्ट्रिक फील्ड विल बी जीरो एट ए डिस्टेंस 12 सेंटीमीटर फ्रॉम 4 माइक्रो कूलम। फिर दोबारा सुन लो, इलेक्ट्रिक फील्ड
का क्वेश्चन जब भी आप करेंगे तो डायरेक्शन का हिसाब रखेंगे। डायरेक्शन का नियम हमने बता दिया कि पॉजिटिव चार्ज है, इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन पॉइंट की तरफ होती है, और पॉइंट से इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन नेगेटिव की तरफ होती है, ओवरऑल पॉजिटिव से नेगेटिव होती है। तो न्यूमेरिकल करते समय आपको पॉइंट का ध्यान रखना पड़ेगा, और ये आंसर आ गया 12 सेंटीमीटर। अगर दोनों चार्ज पॉजिटिव है तो बीच में आएगा, अगर दोनों चार्ज पॉजिटिव है तो बीच, ये एक्स्ट्रा बता रहा हूँ, ये तो क्वेश्चन हो गया आपका होगा, ये फालतू बता रहा हूँ। अगर दोनों चार्ज एक्स्ट्रा, अगर दोनों चार्ज पॉजिटिव है, जैसे 16 माइक्रो कूलम, नीचे 4 माइक्रो कूलम, डिस्टेंस हुए 12 सेंटीमीटर, तो आपका जो पॉइंट है वो इधर होगा, क्योंकि पॉजिटिव से पॉइंट की तरह, पॉजिटिव से पॉइंट की तरह दोनों ये इक्वल हो गया, और इधर ई टू हो गया, तो जीरो हो जाएगा। इसलिए इसमें एक को एक्स ले लो, एक को माइनस करके ले लो, इधर मान लीजिए हमने एक्स लिया या इधर लिया एक्स, तो ये हो गया 12 माइनस एक्स, 1 2 माइनस एक्स, आंसर में लगा देंगे फिर वही आ जाएगा आपका, और आंसर आ जाएगा 8 and 4 सेंटीमीटर, 8 and 4। ये अपने आप करके देखेंगे, आपको प्रैक्टिस हो जाएगी। तीसरा केस भी हो सकता है, वो ये है, ये तीसरे केस में दोनों नेगेटिव है, ये भी 16 माइक्रो कूलम और 4 भी माइक्रो कूलम, इसको 12 ले लेते हैं, ये तीस, ये एक्स्ट्रा सेकंड केस, ये थर्ड केस, इसके अंदर पॉइंट कहाँ पर होगा? अगर आपने इधर लिया तो पॉजिटिव से पॉइंट, दोनों एक ही तरफ जाएंगे, इधर लेंगे तभी दोनों एक ही तरफ जाएंगे, पॉजिटिव से पॉइंट की तरफ, पॉइंट से नेगेटिव, पॉइंट आपने यहाँ लिया तो दोनों नेगेटिव है तो इधर ही जाएगा, जीरो नहीं होगा, इधर लेंगे तब भी जीरो नहीं, इसमें भी बीच में लेना पड़ेगा, सेम है ये, इसमें भी पॉइंट यहाँ पर लेना पड़ेगा, पॉइंट से नेगेटिव की तरह, पॉइंट से नेगेटिव की तरह, तो ये इवन हो गया और ये ई टू हो गया, सेम आंसर होगा, दोनों का आंसर सेम होगा। तो ये तीन क्वेश्चन है जिसमें पहला अलग था और बाकी दोनों क्वेश्चन सेम है। दिस वाज क्वेश्चन नंबर 5। पोटेंशियल के लिए कोई जरूरत नहीं होती है, उसके साइन के लिए पोटेंशियल का फॉर्मूला लगा देंगे, सीधा सिंपल, पॉजिटिव का पॉजिटिव, नेगेटिव का नेगेटिव, पोटेंशियल भी ये 16 माइक्रो कूलम और ये 4 प्लस माइक्रो कूलम, 12 सेंटीमीटर, पॉइंट एक तरफ से एक्स ले लो, दूसरी तरफ से 12 माइनस एक्स या इधर से एक्स ले लो, मीटर में ये पॉइंट में लगा के ले लो, पॉइंट 1 2 माइनस एक्स मीटर में, यहाँ पर पॉइंट ले लो। अब आपको पोटेंशियल का, पोटेंशियल है तो पोटेंशियल का लगाएंगे, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्योंकि अपन आपके क्यू 16 माइक्रो कूलम आर मीन्स 0.12 माइनस एक्स इक्वल टू के क्यू 4 माइक्रो कूलम अपॉन आर और एक्स हो गया, ए कट होगा, ए भी कट होगा, 4 से 4 कट होगा, फिर वही 2 upon 0.12 माइनस एक्स इक्वल टू 1 upon x, सिंपल है तो क्रॉस मल्टीप्लाई करो, आंसर आपका 2x इक्वल टू 0.12 माइनस एक्स, 3x इक्वल टू 0.12x इक्वल टू 0.04 4 सेंटीमीटर आ गया, ये मीटर है, आंसर आ गया 4 सेंटीमीटर, इधर से भी आता है 4 की तरफ से, बड़े से, ये भी बड़े से दूर है, छोटे के नजदीक है, पॉइंट जो है इसमें भी बड़े से दूर और छोटे के नजदीक, ये पोटेंशियल भी हो गया और आपका इलेक्ट्रिक का भी मैंने डिटेल में बता दिया। ये आपको डेली अगर आप ऐसे प्रैक्टिस करेंगे
जो आपके पास फालतू टाइम है, जब आप रिलैक्स होते हैं, जब गाना बजाना सुनते हैं, तब आप ये 5-4 क्वेश्चन डेली अगर आप करेंगे तो आपके फायदे की चीज़ होगी। और इसको फिर इफ यू हैव एनी डिफिकल्टी यू कैन आस्क, मुझको टेलीफोन कर सकते हैं, कमेंट में लिख सकते हैं कोई डिफिकल्टी है तो। ऐसे ही आपको अभी एंड होलीटी की जो तैयारी है उसमें करीब करीब इसी लेवल के क्वेश्चन आते हैं, इसलिए आपको कराए जा रहे हैं। धीरे धीरे आपको बहुत सारे क्वेश्चन करा दिए जाएंगे, ध्यान से आप सुनते रहिए। थैंक यू वेरी मच, सब्सक्राइब कीजिए, थैंक यू।